Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, I hope you all are fine by the grace of Almighty Allah. Dear students, I am your English teacher, Gousia ma'am. Today our topic is phonic sound of A. Students, पहले मैं आपको बताती हूँ कि हमारे जो अल्फ़ाबेट्स है A to Z तक वो होते हैं 26. ओके स्टूडेंट्स, और इन्हें दो ग्रुप बना के होते हैं. इसमें से कुछ वॉवेल्स होते हैं और कुछ होते हैं कॉन्सोनेंट्स. ओके स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि वॉवेल्स कौन कौन से हैं. ठीक है बच्चा, तो वॉवेल्स है इनमें से A E I O U. ठीक है, A E I O U. जो बाकी रेस्ट अल्फ़ाबेट्स रहते हैं वो है कॉन्सोनेंट्स. ओके स्टूडेंट्स, इन्हें हम कहते हैं 3 letter वर्ड्स. टुडे आई विल टीच यू 3 letter वर्ड्स विद द हेल्प ऑफ वॉवेल्स. क्या क्या है वॉवेल्स? A E I O U. यस students, 3 letter words can be introduced with CVC pattern. ठीक है बच्चा, आपको पता है CVC पैटर्न क्या होता है? उसमें होता है कॉन्सोनेंट प्लस वॉवेल प्लस कॉन्सोनेंट. ओके स्टूडेंट्स, दैट इज CVC पैटर्न. पहला वर्ड उसमें होता है कॉन्सोनेंट, फिर होता है वॉवेल, फिर होता है कॉन्सोनेंट. सो नाउ वी विल टेक फर्स्ट वॉवेल. With the help of this vowel, we can start 3 letter words. That is, first one is H, A, T, hat. B, A, T, bat. B, A, T, bat. S, A, T, cat. C, A, T, cat. M, A, T, mat. M-A-T, mat. F-A-T, fat. F-A-T, fat. H-A-T, hat. H-A-T, hat. Okay dear students, तो आज हमने क्या पढ़ा? 3 letter words, phonic sound of A. ठीक है students, take care. Allah Hafiz.